युग बदले, सदियां बीती। सूरज ने ऊर्जा, हवा ने सांसें और पानी ने जिंदगी देना नहीं बदला। बीज पौधा बना और पौधा वृक्ष। फूल लगे, फल लगे और डालियां झुक गई। कोई गुरूर नहीं, आओ फल तोड़ो और ले जाओ। सोच रही हूँ, ये युग, ये सदियाँ क्या सिर्फ इंसानों के लिए ही बदलते हैं